क्या आपको ना छोड़ने वाली एक पुरानी खांसी है, नज़ला है, ज़ुकाम है या बुखार है? बहुत सी दवाइयाँ खा ली हैं मगर आराम नहीं आया। आज एक ऐसा सिरप लेकर आया हूँ जिससे खांसी, नज़ला, ज़ुकाम मिनटों में ख़त्म हो जाए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँच सके। कफोल एलेक्सर एक एबिड कंपनी का सिरप है जो पुरानी से पुरानी खांसी, नज़ला, ज़ुकाम या फिर बुखार के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये सिरप बच्चों और बड़ों या फिर औरतों में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। दिन में 3 से 4 बार इस्तेमाल भी कराया जा सकता है। कफकुल एलेक्सर साथ ही साथ दमा या गले की एलर्जी को भी कंट्रोल करता है। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। लाइक सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब के लिए अल्लाह हाफिज़।